Assalamualaikum everyone. In today's lecture, we are going to discuss the nephron. In the previous lecture, we have discussed about the kidney and we have start our renal system. So, in the start of renal system, we see a detail note on the kidney about its function, location, size, shape, protection of the kidney. Then we discuss its layering and we discuss its components in all the layers, and then we discuss its all the functions of these its components and its structures, and all the things will be explained in the previous lecture. So you have to attend this the previous lecture, and then you have to take that lecture. So in this lecture we are going to discuss the whole detail about your nephrons, and before we are going to start our video, I requested you to please press the subscribe button and the like button so that you are going to give us a little gift for our hard work. So let's start our video. First, then in the neuron, you know all the very well that neuron is the functional and the structure unit of our kidneys, and our kidney consists of millions of billions of neurons. अबंडेंस को आप लोग डिस्कस करेंगे. अबाउट 1 to 1.5 मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन इज प्रेजेंट इन ईच किडनी. मीन वन किडनी हैज़ 1 to 1.5 मिलियन, अदर किडनी सेम हैज़ 1 to 1.5 मिलियन. सो द टोटल विल बिकम अबाउट, इफ यू कंसिडर 1.5 मिलियन, देन द टोटल विल बिकम 3.0 बिलियन इन टू किडनी. मीन इफ यू कम्बाइन द नेफ्रॉन नंबर इन बोथ किडनी, देन इट विल बिकम 3 मिलियन. So such a huge number of nephrons is present in our kidney, so it becomes the structural and functional unit of our kidney, because all the functions which is performed by kidney, and like the formation of urine, is regulated by this structure. So the function of it is to remove the waste by your blood by the filtration, and to absorb all the nutrients which is present in your blood. So parts of nephron, you know very well, renal tubule and the renal corpuscle. These are the two parts. Renal tubule is a tube-like structure. Long tube consists of 30 to 55 millimeter length hai. Sorry. If we discuss the part of renal tubule, it consists of three parts: proximal convoluted tubule, lobo-fanlay, and then the distal convoluted tubule. Now we discuss the renal corpuscle. You know very well, it composed of two parts: Bowman's capsule and glomerulus. You know very well, glomerulus is a tuft of capillaries, and you know very well that it composed of only arterioles, no veins is composed of it, only arterioles. But it has two types of arterioles: one is the afferent and other is the efferent. The size of afferent arteriole is larger than the efferent, as you this structure is indicated that this is the afferent arteriole, see its diameter, and this is the efferent arteriole, and see the diameter difference, showing that it has more size, it has less size. And this is the glomerulus, tuft of capillaries. I have shown this into the red color, not shown into the blue color, because it has no veins in it, only the arterial system is consist of it. So you know very well, this is our Bowman's capsule. In the Bowman's capsule, the irregular structure is noticing by you. This structure is helping in the filtration process, and this is the vascular hole. The circle representing the vascular hole. So first we have discussed the Bowman's capsule. So first of the thing which you have to remember about your Bowman's capsule is its discovery, that when it is discovered and who discovered this. So the discovery is of Bowman's capsule is by Sir W. Bowman's. ठीक है, Sir W. Bowman's ने इसको discover किया है. But it has filtration membranes. You see, this membrane has that like structure, and it is helping in the filtration. Filtration of what? The useful substances is absorbed, while the waste substances is moved into the nephron, and then it go to your urine formation process.
So the thing you have to remember that the things which move from here to here are only waste material. In the nephron, the material came which is waste. You have to remember that along with the waste, some of useful substances also came. Plasma protein is left in your blood. Otherwise, all the things which is present in your blood, for example, the glucose is present in your blood, amino acid present in your blood, all of these useful substances filtered by this membrane and came into the nephron like part. But the plasma proteins does not come. Why? The question is mentioned there. Now we discuss the functional history of Bowman's capsule. It consists of podocyte and pedicycles. What is pedicycle? Podocyte, podo word mean foot-like and cyte mean cell. Mean it has foot-like projections, you know, these projections. And in between these projections, it has a nephrine. Nephrine is a protein which has a size of 7 to 9 nanometer. What is the role of that nephrine protein? Actually, you know very well that our blood has some plasma proteins in it. So the plasma proteins has negative charge on them, you know very well. So what is happening? These nephrines carrying the negative charge. While the basement membrane has negative charge, so this negatively charged basement membrane allow only positively charged particles to move into your Bowman's capsule, while it does not allow negative charged particles to cross it, because negative charge repel each other, while the positive negative charge attract each other. So therefore, in that way, they are preventing your plasma proteins to enter into your Bowman's capsule. So the inner layer of Bowman's capsule has two layers. First is the outer layer and the inner layer. This inner layer is inner visceral layer is composed of podocytes, so pedicels, while the outer layer is composed of simple squamous. This is the outer layer, this and this. It is composed of simple squamous epithelium cells, as I can draw here. This, you see, I am drawing only simple squamous epithelium cells, while the inner visceral layer has some podocytes in it. So you are so ठीक है. तो मैंने आपके लिए सिंपल सिक्वेमस भी बता दिया दैट द आउटर लेयर हैज़ सिंपल सिक्वेमस एपिथीलियम वाइल द इनर विसरल लेयर हैज़ पोडोसाइकल्स एंड दिस स्ट्रक्चर. सो नाउ आई हैव डिमोन्स्ट्रेटेड दिस पार्ट टू यू इन दैट लाइक फॉर्म. सो यू आर सेइंग दिस इज द ग्लोमेरुलस कैपिलरी, ठीक है. This is the basement membrane of this Bowman's capsule. ये basement membrane हो गई. उसके बाद आपकी ये visceral layer आ रही है, ये वाली. So अब हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ है. अब आपकी जो glomerulus capillary है, मैंने आपको बताया कि इसके अंदर simple squamous epithelium cells होते हैं, लेकिन इन cells के बीच में एक फासला होता है जिसे हम fenestrae कहते हैं, ठीक है. अब फंक्शन क्या है आपके ग्लोमेरुलस का? फ़िल्टर करना है इसने, ठीक है. तो इसने किस तरह फ़िल्टर करना है? फिनेस्ट्रे से फ़िल्टर करना है, क्योंकि इसके पास ये स्पेसिस हैं. तो ये इसी तरह से फ़िल्टर करेगा, जो यूजफुल सब्सटेंसेस हैं उनको भेजेगा, और जो नेगेटिव सब्सटेंसेस हैं उनको नहीं भेजेगा. GFR क्या होता है? GFR क्या होता है? क्वान्टिटी ऑफ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट इन फ्राम फिल्टर फॉर्म इन ईच मिनट इज GFR क्या होता है? ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट होता है कि ग्लोमेरुलस में जो एक फिल्ट्रेट बनता है हर एक मिनट में, उसे हम ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट रेट कहते हैं. नॉर्मल वैल्यू इसकी 125 मिलीलीटर होती है. और ये जो नीचे वाली लेयर है, ये विस्ट्रल लेयर है बोमन्स कैप्सूल की. अब हम लोग देखते हैं, ये देखें कि इसके अंदर पोडोसाइकल्स मैंने बनाया है, इसके अंदर देखें प्रोजेक्शंस हैं. तो ये प्रोजेक्शन इसी तरह ही नज़र आ रही होती है. इस तरह सारे इकट्ठे होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर क्योंकि सेपरेट इनको करना था, इनके दरमियान में एक फिल्ट्रेशन स्लिट दिखानी थी. फिल्ट्रेशन स्लिट क्या होती है? इनके दरमियान में एक नैरो गैप होता है.
सो इसी गैप से ही सब्सटेंसेस जो हैं वो अंदर बाहर आ जा रहे होते हैं. सो उस गैप को शो करने के लिए मैंने इन सेल्स को सेपरेट कर दिया, बट एक्चुअली दे आर सच कम्बाइंड. और जो फिल्ट्रेशन की स्लिट है ये बिल्कुल नैरो सा स्पेस होती है जिसमें से चीज़ें जो हैं वो गुजर के पास हो जाती हैं, जैसे मैंने इधर शो की है कि ये बिल्कुल एक दूसरे के साथ और करीब करीब हैं, जबकि इधर मैंने सेपरेट कर दिया है. ठीक है, तो अब ये थोड़ी सी डिटेल आ जाती है कि जो एफरेंट आर्टेरियोल्स हैं आपकी, ये क्या करेंगी, ये टेक करती हैं आपके एफरेंट आर्टेरियोल टेक करती हैं 12,000 मिलीलीटर पर मिनट, बट एफरेंट आर्टेरियोल गिव आउट ओनली 5.75 लीटर्स. कि आपकी एफरेंट आर्टेरियोल्स में जो ब्लड जा रहा है डेट इज़ 1200 मिलीमीटर, बट जब आपकी एफरेंट से वो बाहर जब निकल रहा होता है तो वो सिर्फ 5.75 लीटर बच जाता है. सो कितना डिफरेंस आ गया है ना. सो ये डिफरेंस क्यों आया, क्योंकि सारी चीज़ें जो यहाँ पर जितनी भी चीज़ें थी वो सारी इधर आ गई हैं सिवाय प्लाज्मा प्रोटीन के, क्योंकि वो नेगेटिव चार्ज होती हैं. सो इसी वजह से एफरेंट आर्टेरियोल और इसमें इतना डिफरेंस आ गया कि एफरेंट आर्टेरियोल्स के अंदर से जो निकल रहा होता है ब्लड वो इसका 20% है. सो इतना ज़्यादा कम हो जाता है, मतलब 80% जो है यहाँ से सारी चीज़ें यहाँ चली जाती हैं, सिर्फ जो 20% है वो यहाँ रहता है और वो आगे एफरेंट आर्टेरियोल से बाहर निकलता है. बेसमेंट मेम्ब्रेन के ऊपर आपने कहा कि नेगेटिव चार्जेस होते हैं इंटीरियर और पोस्टीरियर साइड पे, ये इंटीरियर साइड पे भी हैं पोस्टीरियर साइड पे भी हैं, और ये पॉजिटिव सब्सटेंसेस को तो आने देंगे जो, लेकिन जो हमारे पास प्लाज्मा प्रोटीन्स होती हैं जो नेगेटिवली चार्ज होती हैं उनको नहीं पास करने देगा. इस तरह से प्लाज्मा प्रोटीन्स ब्लड के अंदर ही रहेंगी, वो किडनी से फिल्टर नहीं होंगी, जबकि बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो फिल्टर आउट हो जाएंगी. ठीक है, सो आई थिंक कि आपको सारा कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा. अगर कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं. तो अब हम लोग नेक्स्ट पेज के ऊपर चलते हैं. अच्छा जी, इन द प्रीवियस पेज वी हैव डिस्कस अबाउट द रेनल कॉर्पसल एंड ऑल ऑफ इट्स पार्ट्स. इन नेक्स्ट पेज वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द रेनल ट्यूब्यूल एंड इट्स कंपोनेंट. यू नो वेरी वेल दैट द रेनल ट्यूब्यूल हैज़ 3 कंपोनेंट्स, PCT, DCT, लूप ऑफ हेनले. Now we discuss the PCT and what you have to explain the subheading in it. You have to explain that it is the first coil portion after the Bowman's capsule and it is located in your renal cortex. Mean renal cortex is the upper part. I have explained to you in the lecture of your renal system, which is about the kidney. And I explained that the renal cortex color, renal cortex is where it is located and what is composition, that what kind of structures is present in it. So I have explained that this cortex consists of PCT as well as DCT. And okay, now if we discuss its functional history, that why it is important, because it has cuboidal epithelium cells and brush border. ठीक है, cuboidal epithelium cells are like that, means cube की तरह के इस तरह का shape होगा. और उसके ऊपर ब्रश बॉर्डर का मतलब क्या है कि इसके ऊपर इस तरह की हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होंगी. सो सारे PCT जो आपका होता है, यहाँ पर मैंने आपके लिए एक नेफ्रॉन बनाया है. सो आप लोग देख रहे हो कि ये हमारे पास रेनल कॉर्पसल था, उसके बाद ये पहला जो कॉइल्ड पोर्शन आ जाता है उसको हम लोग प्रॉक्सिमल कैवलेटरी ट्यूब्यूल कहते हैं. और इस सारे प्रॉक्सिमल कैवलेटरी ट्यूब्यूल में आपको सेल्स कैसे मिलेंगे, क्यूबॉइडल होंगे सेल्स यूं, और उनके ऊपर हेयर लाइक प्रोजेक्शंस होंगी. ये क्यूबॉइडल सेल हेयर लाइक प्रोजेक्शन, क्यूबॉइडल सेल हेयर लाइक प्रोजेक्शन, क्यूबॉइडल सेल हेयर लाइक प्रोजेक्शन. सो मैंने इधर आपको दिखा दिया कि किस तरह से सेल्स इसके अंदर होते हैं क्यूबॉइडल, और किस तरह है ब्रश बॉर्डर है, साथ हेयर लाइक प्रोजेक्शन है. फंक्शन क्या है, इससे सारे न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब करना. मैंने आपको बताया था कि यहाँ से सब कुछ आ जाएगा, यूजफुल मटेरियल भी आ जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा, प्लाज्मा प्रोटीन्स बचेंगी. सो अब इस प्रॉक्सिमल कैवलेटरी ट्यूब्यूल में क्या होगा, सारा जो यूजफुल मटेरियल है, हमारा ग्लूकोज होता है, हमारा अमाइनो एसिड्स होते हैं, ये हमारे लिए यूज़फुल है. सो जो भी चीज़ हमारे लिए यूज़फुल है, कुछ आयंस होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए, जैसे सोडियम आयंस हो गए, इसके अलावा हमारे पास वाटर होता है जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी होता है. सो जो भी यूज़फुल है उसने इस नेफ्रॉन से बाहर आ जाना है, लेकिन जो भी वेस्ट सब्सटेंस है वो इसके अंदर ही रहेगा. ये कंसेप्ट आपने दिमाग में रखना है, जो भी अच्छा सब्सटेंस है या यूज़फुल सब्सटेंस है उसने बाहर निकल आना है नेफ्रॉन से, क्योंकि अगर वो नेफ्रॉन में रहा तो आगे तो यूरिन बन जाएगी और यूरिन ने तो बॉडी से बाहर जाना है. सो हमने यूजफुल सब्सटेंसेस को बाहर नहीं भेजना, बॉडी के अंदर रखना है. सो ये बाहर निकल जाएंगे, जबकि
जो वेस्ट होगा वो इसी के अंदर रहेगा और वो फिर यूरिन की सूरत में हमारी बॉडी से बाहर निकल जाएगा। फंक्शन के बाद इसके सब्सटेंसेस कौन कौन से हैं जो पीसीटी से अब्जॉर्ब हो रहे हैं, मैंने आपको बताया ग्लूकोज है, अमाइनो एसिड्स है, वाटर है, कार्बोनेट्स हैं, इसके अलावा बहुत सारे आयंस होते हैं जो कि इस यहाँ से रीअब्जॉर्ब हो रहे हैं। अगर हम लोग लूप ऑफ हेनले, ये हमारा इसके बाद लूप ऑफ हेनले आ जाता है। अब आपने ये चीज़ याद रखनी कि लूप ऑफ हेनले के भी आगे पार्ट्स हैं। अब कौन कौन से इसके पार्ट्स हैं और फिर हम इसकी फंक्शनल हिस्ट्री के ऊपर डिस्कस करेंगे कि फंक्शनल हिस्ट्री में हमने इसके अंदर क्या क्या लिखना है। सो आप लोग हेडिंग्स याद रखेंगे और इनके अंदर याद रखेंगे कि आप लोगों ने क्या क्या लिखना है, तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा कि आप लोगों ने किस किस चीज़ को मेंशन करना है। सो अगर आप लूप ऑफ हेनले के पार्ट्स देखते हैं, सबसे पहले आ जाता है डिसेंडिंग लिम्ब। डिसेंडिंग ये वाली डिसेंडिंग लिम्ब होती है, ये जो ऊपर जाएगी ये होती है असेंडिंग लिम्ब। सो आप लोग देख रहे हो पहले डिसेंडिंग लिम्ब क्या है, थिक है, फिर उसके बाद आगे वो आ रही है और डिसेंडिंग लिम्ब क्या हो गई, थिन हो गई। उसके बाद ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम हेयर पिन बैंड कहते हैं, फिर असेंडिंग लिम्ब आ जाती है, ये पहले थिन होती है, उसके बाद आप देख रहे हो कि ये आपकी असेंडिंग लिम्ब थिक हो गई है। सो ये इसके पार्ट्स आ जाते हैं, डिसेंडिंग लिम्ब, हेयर पिन बैंड जो कि ये वाला है, और असेंडिंग लिम्ब। असेंडिंग लिम्ब में भी दो पार्ट्स हैं, थिन और थिक। डिसेंडिंग के भी दो पार्ट्स हैं, थिन और थिक। थिक डिसेंडिंग लिम्ब, अब फंक्शनल हिस्ट्री में आप सबको डिस्कस करेंगे कि उनके अंदर क्या क्या चीज़ें हो रही हैं और किस तरह के सेल्स हैं, ये चीज़ लाजमी आपने याद रखनी है। जो आपका थिक डिसेंडिंग लिम्ब होता है ये वाला, इसके अंदर क्या आएंगे, ब्रश बॉर्डर और क्यूबॉइडल एपिथेलियम, मतलब जो सेल्स हमारे पीसीटी में आ रहे थे वही क्यूबॉइडल और हेयर लाइक प्रोजेक्शंस के जो सेल्स होंगे वो यहाँ पर भी आएंगे, ठीक हो गया। उसके बाद हम आ जाएंगे यहाँ थिन वाले पार्ट में। सो थिन डिसेंडिंग लिम्ब में आपका क्या आ रहा है, फ्लैट एपिथेलियम सेल विदाउट ब्रश बॉर्डर। अब क्योंकि ये जगह पतली हो गई है, सो पतली जगह पे हम क्यूबॉइडल और साथ हेयर प्रोजेक्शन को नहीं फिक्स कर सकते, सो यहाँ पर हमें पतले किस्म के सेल्स चाहिए जो बिल्कुल कम स्पेस को ऑक्यूपाई करें, ज़्यादा स्पेस ना लें, क्यूबॉइडल ज़्यादा स्पेस ले रहा था। सो यहाँ पर हमने फ्लैट एपिथेलियम सेल्स को इनपुट कर दिया और ब्रश बॉर्डर को हटा दिया, हेयर पिन बेड हम यहाँ पर पहुँच गए। यहाँ पर भी हमने फ्लैट एपिथेलियम के सेल्स रखे, ब्रश बॉर्डर नहीं दिया, क्योंकि हमने यहाँ पर भी, क्योंकि देखिए ना यहाँ पर ट्यूब नैरो हो गई है, पहले यहाँ पर क्या थी, मोटी थी, ठीक है, उसके बाद हमने बिल्कुल नैरो हो गई है, तो हमने उसको ज़्यादा स्पेस नहीं देना, अपने उसके अंदर स्पेस बचानी है, इसलिए हम लोग फ्लैट एपिथेलियम सेल्स को यहाँ पर रखेंगे। फिर हम लोग थिन असेंडिंग लिम्ब पे आ जाते हैं। थिन असेंडिंग लिम्ब में दोबारा जब भी कोई भी चीज़ थिन होगी, चाहे वो डिसेंडिंग हो चाहे वो असेंडिंग हो, उसमें फ्लैट एपिथेलियम होगा विदाउट ब्रश बॉर्डर होगी। लेकिन जब भी हम लोग थिक पे जाएंगे, चाहे वो थिक डिसेंडिंग हो या वो चाहे वो थिक असेंडिंग हो, उसमें फ्लैट एपिथेलियम, ये इसका थोड़ा सा है ये चीज़ कि इसमें जब हमारे पास थिन आता है तो फ्लैट एपिथेलियम सेल्स होते हैं, जब थिक आता है तो क्यूबॉइडल एपिथेलियम सेल्स होते हैं, लेकिन ब्रश बॉर्डर नहीं होता। मतलब यहाँ पर आपके पास क्यूबॉइडल तो सेल्स होंगे, ये क्यूबॉइडल सेल्स होंगे, बट क्या होगा कि ब्रश बॉर्डर नहीं होगा। इसी तरह जब आप डीसीटी में जाते हैं, इसके बाद ये डीसीटी होता है, इसमें भी आपके पास क्यूबॉइडल सेल्स तो होंगे बट आपका हेयर लाइक प्रोजेक्शन नहीं होंगे। आप सीटी में जाते हैं, सीटी क्या होता है, कलेक्टिंग डक्ट, कलेक्टिंग डक्ट में भी क्यूबॉइडल आपको सेल्स मिलेंगे बट हेयर लाइक प्रोजेक्शन अब नहीं होगा। हेयर लाइक जो प्रोजेक्शन था वो यहाँ तक था, जिस थिक डिसेंडिंग तक हेयर लाइक प्रोजेक्शन था, आगे कहीं पर भी आपको ब्रश बॉर्डर नहीं मिलेगा, ठीक है। सो ये शॉर्ट सा था, हमने लूप ऑफ हेनले को डिस्कस किया, हम लोगों ने रिलेटिव व्यू का दो जो है वो डिस्कस कर लिए, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। अच्छा जी, जो लास्ट हमारे पास बच जाता है वो होता है डिस्टल कम्युलेटरी ट्यूब्यूल। डिस्टल कम्युलेटरी ट्यूब्यूल में वही आ जाएगा, क्यूबॉइडल एपिथेलियम सेल्स हैं लेकिन ब्रश बॉर्डर यानी हेयर लाइक प्रोजेक्शंस नहीं है। इसके अंदर इंटरकलेटेड सेल्स होते हैं जिनको हम आई सेल्स कहते हैं, तो आपने ये याद रखना है कि डी सी टी में कौन से सेल्स हैं, इंटरकलेटेड सेल्स हैं जिनको हम आई सेल्स कहते हैं। जस्टा मेडेलिया एपरेटस की आप लोग बात करते हैं तो यहाँ पर होता है, जो कि क्या करता है, ऑस्मोलैरिटी को रेगुलेट कर रहा है, आपके बी पी को रेगुलेट कर रहा होता है। जिस्टा मेडुलरी एपरेटस रिलीज करता है रेनिन को, और मैंने आपकी किडनी के लेक्चर में बताया था कि रेनिन कितना इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए, हमारे बीपी को रेगुलेट करने के लिए रेनिन कितना इंपॉर्टेंट है।
इसके अलावा आप लोग देख रहे हैं कि DCT जस्टम मेडुलरी एपरेटस में है क्या चीज़। इसके अंदर DCT होता है और मैकुलर डेंसा होता है। मैकुलर डेंसा एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर होता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्क प्ले करता है किडनी के यूरिन फॉर्मेशन में। तो मैकुलर डेंसा और डिस्ट्रा कम्युनिटी ट्यूब्यू ये दोनों मिलके जस्टा मेडुलरी एपरेटस को फॉर्म करते हैं। जस्टा मेडुलरी एपरेटस करता क्या है, ये बैरो रिसेप्टर की तरह वर्क करता है। आपको पता है बैरो रिसेप्टर वो रिसेप्टर है जो BP को डिटेक्ट करते हैं, BP के सेंसर होते हैं, BP में इंक्रीज़ हो रहा है या डिक्रीज़ हो रहा है वो डिटेक्ट करते हैं। सो जस्टा मेडुलरी एपरेटस भी बिल्कुल यही काम करें, ये BP को डिटेक्ट करेंगे। अच्छा जी, सब्सटेंसेस कौन कौन से हैं जो DCT से अब्जॉर्ब होंगे, वाटर और यूरिया। आपको पता है कि DCT के अंदर कोई भी ऐसा चैनल नहीं है जो वाटर और यूरिया को अब्जॉर्ब कर सके, क्योंकि DCT में कुछ ऐसा चीज़ है नहीं कि वो इस चीज़ को अब्जॉर्ब कर सके वाटर और यूरिया को। सो क्या होता है कि वहाँ पर एल्डोस्टेरोन एक्ट करता है। एल्डोस्टेरोन एक हार्मोन है जो कि क्या करेगा, जो वाटर के चैनल्स हैं, कुछ एक्वा के चैनल्स होंगे DCT के अंदर और कलेक्टिंग डक के अंदर, तो आपका एल्डोस्टेरोन क्या करेगा, उन्हीं चैनल्स को एक्टिवेट कर देगा और उनको अलाउ करेगा कि वाटर और वो यूरिया को रीअब्जॉर्ब करवाएं DCT से भी और कलेक्टिंग डक से भी। अब हम कलेक्टिंग डक पे आ जाते हैं। कलेक्टिंग डक में क्या है, क्वेबाइडल एपिथेलियम सेल्स हैं लेकिन क्या है, ब्रश बॉर्डर नहीं है, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था। अब कलेक्टिंग डक के आपने सेल्स याद रखने हैं, इसके अंदर पी सेल्स होते हैं जिनको हम प्रिंसिपल सेल्स कहते हैं। इसके अलावा इसके अंदर इंटरकलेटेड सेल्स होते हैं जिनको हम आई सेल्स कहते हैं। ये दो किस्म के सेल्स हैं इसके अंदर। कलेक्टिंग डक्ट आपके पास यूनाइट होती हैं तो डक्ट ऑफ बिल्बनी बनती हैं। डक्ट ऑफ बिल्बनी आपकी कंबाइन होंगी तो आपके लिए पास पेपिला बनेगा। पेपिला एक वी शेप एरिया होता है आपके किडनी के अंदर। उसके बाद पेपिलास डिफरेंट किस्म के पेपिलास जो हैं वो कंबाइन होंगे तो आपका कैलेक्स बन जाएगा। कैलेक्स आपको पता है दो तरह का होता है, मेजर और माइनर, ये किडनी के लेक्चर में मैंने आपको बताया था। वो फॉर्म हो जाएंगे। फिर उसके बाद कैलेक्स से आगे हिलम में जाएगा और फिर यूरेटर के ज़रिए आपका किडनी जो है वो यूरिन जो है वो आपका किडनी से बाहर चला जाएगा और फिर वो यूरिनरी ब्लैडर से होता हुआ आपका किधर चला जाएगा, यूरेथ्रा से बाहर चला जाएगा। फिर टाइप्स ऑफ नेफ्रॉन की बात करते हैं तो नेफ्रॉन की दो टाइप्स होती हैं, कॉर्टिकल नेफ्रॉन, जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। कॉर्टिकल नेफ्रॉन की अबंडेंस आप देखते हैं तो 85% हमारी बॉडी के अंदर कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स ही है, जस्ट जो 15% है वो हमारे पास जस्टा मेडुलरी नेफ्रॉन आ जाती है। लोकेशन की बात करें तो जो कॉर्टिकल है ये आउटर कॉर्टेक्स में होंगी, जो आउटर किडनी का जो कॉर्टेक्स होता है, जबकि जो जस्टा मेडुलरी है ये इनर कॉर्टेक्स के अंदर आ जाते हैं। लूप ऑफ हैनले, जो कॉर्टिकल नेफ्रॉन है इसका लूप ऑफ हैनले शॉर्ट होता है, मतलब छोटा सा होता है, जबकि इसका लूप ऑफ हैनले बड़ा होता है। हेयर पिन बेड की बात करें तो ये जो लूप ऑफ हैनले का इस तरह का पोर्शन आता है उसको हम हेयर पिन कहते हैं। ये क्या करता है, पेनिट्रेट करेगा इन द आउटर मेडुला, जो हेयर पिन बेड है वो उसके सिर्फ आउटर मेडुला तक ही होगा, जबकि इसका जो हेयर पिन बेड है वो इनर मेडुला तक पेनिट्रेट कर जाता है क्योंकि लूप ऑफ हैनले इसका बड़ा है। ब्लड सप्लाई की बात करें तो ये पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज को सप्लाई करती हैं जबकि वो बाजल रेक्टा को सप्लाई करता है। फंक्शन की बात करें तो इसने यूरिन को फॉर्म करना है, जबकि जस्टा मेडुलरी जो नेफ्रॉन्स हैं इनका फंक्शन होता है कि इन्होंने यूरिन की कंसनट्रेशन को बनाना, मतलब आप इन्होंने यूरिन को कंसनट्रेट करना है, यानी कंसनट्रेटेड यूरिन की फॉर्मेशन ये कर रहे हैं जबकि ये नॉर्मल यूरिन की फॉर्मेशन कर रहे हैं। ये था हमारा जो है रीनल सिस्टम, जिसमें हम लोगों ने एक लेक्चर में हमने किडनी के ऊपर डिस्कस किया, दूसरे में हमने नेफ्रॉन के ऊपर डिस्कस किया। आई होप कि आप लोगों को सारा लेक्चर समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपके कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है आपको, सो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको ज़रूर उसका आंसर दूंगी। और इसके अलावा वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया करें, ठीक है। सो टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।